देख्रमायर चल चित्रियंत पर मन मेरा भी भर आया सएम प्रभु ने कश्ट सहेना हिर्दय में पाली वो माया आख सुनाओ मैं राम जीवनी बाल पन से युद्ध भूमी तक थीक ऐसी स्री राम की माया थीक ऐसी प्रभु की माया जनम लिया था अवद राज में लाको दास लगे उनके काज में सब को मोलिया अपने प्यार में ऐसी थी प्रभु की माया हुए बड़े जब रव कुलननन होना था सीता संग संगम तोड़ दिया जब शिप्दनुष को हाई प्राहि स्यम जनक करे हाय दुआई दिये प्रभु ने अपने दर्शन पर शुराम को बुद्धी आई पहुचे जब सीता संगर पे सब देखे उन्हें आखे बर केके कई ने फिर जाल रचाया स्यम प्रभु को वन पोँचाया राम सहिद गई सीता माई संगाए दे लक्षमन भाई पुत्र मोह में दश्रत राजा कहे राम से बेटा ना जा हर दिन नई कटनाई आई कंद मूल थे उन्होंने खाय चौदा सा लक्षमन ना सुष्री राम चंदर के पगते दोई फिर एक दिन ऐसा था आया सूर्प नका का काला साया देख सिया को जल गई थी वो राम को इसने कैसे पाई हट वो राम से करने लगी थी लक्षमन भीतर आग जगी काट दिये फिर कान और ना शर्म के मारे जुप गई आप देख बहन का ऐसा भेस आये क्रोध में लंगा नरेश विर्तो उसने कुछ न देखा पहुँच गया सीता को हरने भार की चीती लक्षमन रेका सादू रूप सीता को हरना निश्चिता अब उसका मरना निश्चिता अब उसका ऐसे ना जा पाएगा तू आए पीच में स्वेम जटाईू युद्ध में अपना पंक गवाया आँखो देखा राम सुनाया राम गए सुग्रीव से मिलने पहुचे हनुमत उनको लेने कांधे पे बगवान बिटाए तब सुग्रीव वही राम मिलाए यह उकार सुग्री ही कीना राम मिलाए राजपत दीना जमा हुई फिर वानर सेना खोज सिया को राम का कहना जब पहुचे ते सागर तट पे बैटे हन्मत सब से हटके सब के मन को चिंता खाए पार समुंदर कैसे जाए बजरंगी ने भरी उडान पार समुंदर जैशी राम बो जैशी राम जूख शुरूब दरी सिया मिलाए विकट रूब धरी लंक जलाए पहुचे वापस राम के पास सिया के मन में जागी आस पत्थर का से तू बनाया उस बेता स्री राम लिखाया पार समुंदर पहुचे लंका बजा दिया फिर युद्ध का डंका अंगद पक कोई हिलाना पाया रावन का भी मुकट उडाया हुए मूर्चित लक्षमन युद्ध में मेगनात का बान तका पवन कुत्र संजीवनी लाए पूरा परवत सेम उठाए मार दिया फिर कुम करण को आये दशानन सेम युद्ध को विशन ने था राज बताया घर का बेदी लंका डाय किया पाप का काम तमाम सारे बोलो जैसरी राम आये प्रभू के प्राण में प्राण किया पाप का काम तमाम सारे बोलो जैसरी राम जैसरी राम बोलो जैसरी राम सारे बोलो जैसरी राम